الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفعنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد عدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت الأوالم بطيب ذكره ورياه إن نريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي والله يقول الحق وهو يهدي السبيل بزرگوں اور دوستوں پروردگار عالم کا بے انتہا فضل اور اس کا احسان اور کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بابرکت میں پیدا فرمایا اور اس عظیم امت میں پیدا ہونے کا ہمیں فخر عطا فرمایا اللہ تعالیٰ کے حول و قوت سے آپ ہم اس ماہ مبارک یعنی ربیع الثانی کے ربیع الثانی ہونے کی وجہ سے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے کہنے سننے کی کوشش کر رہے تھے کیونکہ اس مہینے کو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ سے نسبت دی جاتی ہے اور سارے مسلمانوں کو جہاں ہر مومن جہاں اللہ تعالی سے محبت رکھتا ہے تو اللہ کے محبوبین سے محبت رکھنا بھی ایمان ہی کا حصہ ہوتا ہے اسی لیے ہم کو اللہ والوں کے تعلق سے کہنے اور سننے کی ضرورت پڑتی ہے کہ ان کی عظمت اور ان کا مرتبہ ہم کو سمجھ میں آ جائے اور ان کی زندگی کے نقوش جو ہمارے لیے مشعل راہ ہیں اسے ہم اپنی زندگی کا نصب العین بنائیں تاکہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں میں شامل ہو سکیں اور دین و دنیا کی کامیابی ہمیں بھی مل جائے اسی عنوان سے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ہم کہنے سننے کی کوشش کرتے ہیں آپ نے گزشتہ جمعہ اللہ کے حول و قوت سے آپ کے والدین کا تقویٰ کو سماعت فرمایا حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو بچپن میں 12-13 سال کے نئے تقریباً 17-18 سال کی عمر میں اپنے محلے کے مدرسے میں جو اساتذہ تھے وہاں سے آپ نے جو کچھ بھی علم حاصل کرنا تھا وہ حاصل کر لیا اس کے بعد ایک واقعہ آپ کی زندگی میں ایسا پیش آیا کہ آپ
एक गाय के पीछे उसको दौड़ा रहे थे, तो एकदम वो गाय आपकी तरफ पलट कर साफ अल्फाज में कहने लगा, ए अब्दुल कादर, तुझे न तो इसका हुक्म दिया गया है और न तुझे इसके लिए पैदा किया गया है। ये सुनना, गाय की जुबान से ये अल्फाज सुनकर एकदम आप हैरान हो गए और गौर करने लगे, वाकई मैं इस काम इसके लिए तो पैदा न किया गया हूं और न मुझे इसका हुक्म दिया गया है। तो आपको अपनी जिंदगी का मकसद पाने का शौक हुआ, वहीं से फौरन अपने वालिदा के पास आकर अर्ज करने लगे, अम्मी जान, मैं इल्म हासिल करने के लिए, इल्म को तलब करने के लिए जहां उलूम हासिल होते हैं, तो वो जमाना बगदाद शरीफ आपके वतन गीलान से काफी फासले पर था, तो आप अपने वालिदा से बगदाद जाने के लिए इजाजत तलब की ताकि वहां के असातदा इकराम से उलूम दीनिया कामिल तौर पर हासिल कर सके। तो आपके वालिदा ने चूंकि बड़ी उम्र में जो नौजवान लड़का मां को छोड़कर दूर चला जाए, ये किसी मां को गवारा नहीं होता, फिर भी जिस मकसद के लिए वो जाने की इजाजत मांग रहे थे, चूंकि आपके वालिदा खुद भी एक अल्लाह वाली खातून थी, तो आपने कहा, बेटे जिस काम के लिए तुम मुझसे इजाजत मांग रहे हो उससे तो मैं तुमको रोक नहीं सकती, लिहाजा अब हमारा तुम्हारा मुलाकात फिर हो या ना हो, तुम्हारे वालिद के तरके में जो तुम्हारा हिस्सा बनता है 40 अशरफी सोने की अशरफी आपके हवाले किया और आपके बगल के नीचे कपड़े के अंदर सी कर उसको आपके हवाले करके वसीयत की कि बेटा कैसी ही मुसीबत क्यों ना आ जाए कभी झूठ नहीं बोलना। चुनाचे ये वाकया आप हम सुन चुके हैं कि आपका एक झूठ से बचने की जो हिम्मत आपने की अपने वालिदा की नसीहत पर अमल करके कि चोरों का डाकुओं का एक बहुत बड़ा काफिला तौबा करके अल्लाह वाले बन गए, तो वालिदा की नसीहत पर अमल करने का आपका सच्चा जो जज्बा था उस जज्बे का यह असर हुआ कि डाकुओं का बहुत बड़ा काफिला तौबा कर लिया और वो अल्लाह वालों में शामिल हो गए। उसके बाद आप बगदाद शरीफ पहुंचे, रास्ते में जो कुछ भी अपने हाथ में सरमाया था खुद भी इस्तेमाल किया, अपने जो जरूरतमंद नजर आए उनको भी देते रहे, इस तरह वो जो तरके में मिला था 40 अशरफी वो बगदाद पहुंचते पहुंचते खत्म हो गया। अब तालिब इल्मी का दौर है, वो जमाने में हर कोई अपनी ही कमाई अपनी ही मेहनत से इल्म हासिल करता, उसके लिए आजकल के जमाने में जैसे बोर्डिंग का निजाम है वैसा कोई निजाम नहीं होता था। अब चुनाचे आप मदरसे में दाखिला लिया, बड़े असातिदा के दरबार में हाजिर होकर उलूम हासिल करने लगे, खाने पीने की जरूरतों के लिए जो मुयस्सर आया, कभी तो दरख्त के पत्ते खाकर आपने जिंदगी बसर की, तो आप खुद फरमाते हैं कि महीनों खाली दरख्त के पत्ते खाने की वजह से बकरियों की तरह मेंगनी होती थी, यानी सही गिजा नहीं मिलता था। तलब इल्म में अल्लाह ताला की रिजा को पाने के रास्ते में किसी भी मुश्किल को मुश्किल न समझकर आपने सारी तकलीफें बर्दाश्त करते रहे, कमाने की तरफ दुनिया हासिल करने का जज्बा आपके अंदर नहीं रहा, वरना कोई काम काज करते तो कमा भी सकते थे, लेकिन उलूम दीनिया के हुसूल की रगबत इतनी थी कि जितना वक्त मिलता असातिदा की सोहबत में गुजारते, मां बकी इबादत इलाहिया में, जिक्र अजकार में,
इबादात में अपने वक्त को सर्फ करते। अब अल्लाह ताला अपने बंदों को आजमाता है, जिसकी जिसका ईमान जिस तरह है कि कितना हक के तलब में बंदा सादिक है, बंदा सच्चा है, तो अल्लाह की आजमाइशों से जो बंदा गुजरते हैं जाहिर है वो उसी शान और उतने ही बुलंद मकाम और मरातिब पर फायज हो जाते हैं। हर कोई अल्लाह के इम्तिहानात पर उतरते नहीं, जल्दी हिम्मत हार जाते, दुनिया के हुसूल की तरफ दौड़ पड़ते, तो अब जाहिर है उसका नतीजा कि वो दुनिया की तलब में चले तो दुनियादार बन जाते, दुनिया में दौलत वगैरह। तो अल्लाह ताला का उसूल है, जाब्ता है, जो दुनिया की खेती को चाहेगा, वमन युरिद हर्स दुनिया नुती मिन्हा, कुरान में परवरदिगार आलम फरमाते हैं जो दुनिया की खेती चाहेगा हम उसको उसमें से अता करते हैं, लेकिन उसको आखिरत में कोई हिस्सा नहीं रहेगा। जो सिर्फ दुनिया का तलबगार है, यहां शान रहना, इज्जत रहना, खूब कमाई मिलना, अच्छी जिंदगी मिलना, तो जिसकी तलब फकत दुनिया है, आखिरत का एहसास नहीं, आखिरत को हासिल करने का जज्बा नहीं, या अल्लाह ताला की खुशनुदी पाने, अल्लाह ताला से कुर्बत हासिल करने का जज्बा नहीं, फकत दुनिया जिसकी तलब है तो उसको दुनिया तो मिल जाएगी लेकिन आखिरत में वो सरासर महरूम रहेगा। वमा लहू फिल आखिरत मिन नसीब, अल्लाह फरमाता आखिरत में उसे कोई हिस्सा नहीं मिलेगा। लेकिन जो कोई आखिरत की खेती चाहेगा, आखिरत की खेती का इरादा करेगा, तो हम उसको उसमें इजाफा देते हैं, दुनिया भी देते हैं और आखिरत से भी नवाजते हैं। तो बंदे की जो तलब होती है तो तलब में कितना सच्चा है इसके परखने में अल्लाह ताला बाज बंदों से बहुत कड़ा इम्तिहान भी ले लेते हैं। तो जो जिस शान के जिस दर्जे के लायक हैं वो उन इम्तिहानात में अल्लाह की मदद से आसानी से गुजर जाते हैं। तो इसी तरह हुजूर गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु इब्तदाई जमाने में हुसूल तालीम में बड़ी मेहनतें बड़ी मशक्कतें झेली, कई दिन भूखे रहे, बाज वक्त रिज्क हलाल हासिल करने के लिए लोगों के साथ ऐसे जगहों पर निकल जाते जहां लोग कचरा फेंकते हैं, तो वहां कोई अच्छी चीज हलाल चीज मिल जाती इस्तेमाल कर लेते या नहीं, लोगों का जम्मा गफीर दे के आप वापिस हो जाते, अल्लाह के हवाले होकर मुतमईन होते, अल्लाह ताला गैब से फिर कोई इंतजाम करता। इस तरह आप अपनी उम्र का एक कसीर हिस्सा बगदाद शरीफ में तालीम में हुसूल तालीम में गुजारा, फिर उसके बाद जाहिरी तालीम हासिल करने के बाद बातिनी उलूम यानी हक ताला की मारिफत को हासिल करने के लिए सबसे पहले हजरत हम्माद रजी अल्लाह तआला अन्हु, हम्माद अद-दब्बास रजी अल्लाह अन्हु की सोहबत को आपने अपनाया, उसके बाद हजरत अबू सईद मखरमी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में आप हाजिर हुए, अल्लाह ताला की जानिब से उनको इशारा भी हुआ, हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने उनकी रहबरी फरमाई, तो हजरत अबू सईद मखजूमी या मखरमी रहमतुल्लाह अलैह के पास रुजू होकर उलूम मारिफत में कमाल हासिल फरमाया और हक ताला की कुर्बत के जितने मनाजिल हैं आप ही की सोहबत में आपने तय फरमाया। तो बगदाद में वो जमाने में बगदाद की जो हालत थी, बल्कि सारी दुनिया में सल्तनत बनु अब्बासिया के जवाल का दौर था। दुनियावी एतबार से तो बनु अब्बास बड़ी तरक्की कर चुके थे, लेकिन मादा परस्ती इतनी ज्यादा हो गई थी कि लोगों का ईमान और रूहानियत इतना कमजोर हो गया था कि फकत दुनिया के ऐश और इशरत ही के तलब करने वाले सारी दुनिया बादशाह से लेकर उलमा तक इसी मैदान में एक दूसरे पर आगे बढ़ने लगे थे। तो जमाना इतने फितने का था कि दीन तकरीबन बर्बाद हो चुका था,
लोगों में ईमान का जज्बा बिल्कुल भी खत्म हो चुका, फकत मादा परस्ती। दुनिया में जो कुछ नजर आ रहा है इसी को अहमियत देना, इसी को सबको समझना, इसके हुसूल की तरफ दौड़ लगाना, बादशाहों को राजी करना, खुश करना, यही उलमा का भी वतीरा रहा। गलत किस्म के अकायद फैलने लगे तो हुजूर गौसे आजम इस फसाद और यहां के हालात को देखकर बगदाद से दूर कहीं जंगल में निकल जाना चाहा कि यहां ऐसे माहौल में रहकर क्या करूं। तो आप निकलने के लिए जो ही रखते सफर बांध कर निकलने लगे तो गैब से किसी ने आपको पीछे की तरफ धक्का दिया, तो आप गिर पड़े। फिर उठकर चलने का इरादा किया तो आवाज आई कि अब्दुल खादर बगदाद छोड़कर मत जाओ, अल्लाह ताला तुम्हारे जरिए अपने बंदों की इस्लाह फरमाएगा। ये आवाज सुनकर फिर आपने सोचा लोगों से मेरा क्या मामला, मुझे तो अपने दीन की सलामती की फिक्र होना है, पहले अपने दीन को मुझे बचाना है, इन लोगों के दरमियान मेरा दीन बर्बाद हो जाएगा। तो कहा कि आपके दीन को कोई नुकसान नहीं होने वाला, बल्कि आपके जरिए अल्लाह ताला पूरी कौम के ईमान को संवारेगा, इसलिए यहीं ठहर जाओ। जब ये इशारे गायब हुआ और आपको तसल्ली दी गई कि आपके दीन का कोई नुकसान नहीं होगा तो अब आप बगदाद शरीफ में रुक गए। तो एक मरतबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए और आपसे फरमाने लगे कि अब्दुल खादर तुम मस्जिद में लोगों को बयान क्यों नहीं करते, लोगों को दीन की तरफ, ईमानियात की तरफ लोगों को क्यों नहीं बुलाते। तो आपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मैं अजमी हूं और यहां के लोग फसीह अरबी बोलने वाले, क्योंकि आप असल वतन आपका गिलान था जहां फारसी वगैरह वहां की जुबान बोली जाती थी, तो दूसरे इलाके के लोग जब अरबी जुबान सीखते हैं तो जाहिर है मादरी जुबान बोलने वालों की तरह तो नहीं होते, तो आपको झिझक हो रही थी अरबी में गुफ्तगू करने के लिए। तो हुजूर गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब ये फरमाया तो सरकार ने फरमाया तुम अपना मुंह खोलो। तो आप अपने मुंह खोला तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सात मरतबा अपना लुआब मुबारक आपके मुंह में डाला। उसके बाद नींद से बेदारी हुई तो दूसरे दिन फजर के बाद मस्जिद में बैठे कुछ बयान करने के इरादे से, तो लोग भी जमा हो गए जितने भी लोग वहां थे, लेकिन बयान करने की हिम्मत नहीं हो रही थी। इतने में एक गुनोदगी की कैफियत आप पर तारी हुई तो हजरत अली करमल्लाह वजह को अपने सामने देखा तो कहा कि बेटे तुम बयान क्यों नहीं कर रहे हो। कहा कि दादा जान मुझे डर हो रहा है। तो आपने फरमाया तुम अपना मुंह खोलो। तो छह मरतबा आप अपने मुंह में अपना लुआब आपके मुंह में डाला। तो हुजूर गौसे आजम ने पूछा और एक बार क्यों नहीं, तो कहा कि इसलिए कि हुजूर का अदब है, हुजूर के बराबरी मुझे नहीं करना है, इसलिए एक बार मैं कम करता हूं। उसके बाद आप बोलना जब शुरू किए अल्लाह की जानिब से तो अल्लाह ताला ने आपकी जुबान पर उलूम का वो दरिया बहाना शुरू किया कि लोग जमा होते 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 मस्जिद में जगह कम पड़ी, फिर एक मदरसे में आपका मिंबर मुंतकिल किया गया जो मदरसे निजामिया के नाम से मशहूर है, बहुत बड़ा हाल भी था, तो वहां भी आखिर में जगह नाकाफी होने लगा, हजारों लाखों लोग आपकी महफिल में पूरी दुनिया से आकर जमा होने लगे। तो अब आप उस जमाने में आपको अल्लाह ताला ने वो करामत बख्शी थी कि वो जमाने में माइक वगैरह भी नहीं होता था, तो आप इसका बयान सामने वाला जो सुनता आखिरी सफ में बैठने वाला काफी दूर पर वो भी ऐसे ही सुनता जो सामने वाला सुन रहा है। आपकी आवाज में अल्लाह ने वो करामत
जाहिर फरमा दी थी और आपके महफिल में हजारों लोग तौबा कर जाते थे, अपनी पिछली जिंदगी से तौबा करने रो पड़ते, तौबा करते, और बाज लोग तो बेहोश हो जाते और बाज लोग इश्क और मोहब्बत के वफूर की वजह से आपके महफिल से कई जनाजे उठ जाते थे, कई लोग मौत से हमकिनार हो जाते थे। बे इंतहा अल्लाह के बंदे कुफर से इस्लाम की तरफ पलटे, और जो मुसलमान वो जमाने में रूहानियत से दूर होकर अल्लाह ताला के कुर्ब और मोहब्बत से दूर होकर मादा परस्त बन चुके थे, वो तमाम कैफियतों से तौबा करके अल्लाह वालों की बहुत बड़ी जमात आपकी वजह से अल्लाह ने तैयार फरमाया और आपको अल्लाह की जानिब से यह लकब मिला कि आप मुहयिद्दीन हैं, दीन को जिंदा करने वाले। बगदाद में आपके अब अपने तालिब इल्मी के दौर में जब आप इबादात में मसरूफ रहा करते थे, ज्यादा से ज्यादा वक्त इबादतों में मसरूफ रहते थे, तो इराक के बाज वक्त आप जंगलों में निकल जाते, तो जंगल में बैठकर एक मर्तबा इबादत में ही मसरूफ थे, अचानक एक मर्तबा आप पर एक रोशनी नमूदार हुआ और उसमें से एक गरजदार आवाज आई, तो आप मुतवज्जे हुए, तो वो रोशनी में से, बादल में से रोशनी जो फूट रही थी, वो रोशनी से आवाज आ रही है कि अब्दुल कादिर हम तुम्हारी इबादत से खुश हो गए, आज से तुम्हारे ऊपर हर हराम हमने हलाल कर दिया है। हुज़ूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फौरन ये गौर किया, अल्लाह ताला हराम को हलाल करना तो किसी नबी पर भी नहीं किया, तो भला मुझ पर अल्लाह ताला हराम को हलाल कैसे कर सकता है, क्योंकि अल्लाह ताला कभी बुराई का हुक्म नहीं देता। हराम माने बुराइयां है वो पूरे, गंदगी है वो पूरे, अल्लाह कभी गंदगी का बेहयाई का हुक्म कभी नहीं देता। तो ये सोचकर फौरन आपको समझ में आ गया कि ये मर्दूत शैतान की चाल है, कितने खतरनाक अंदाज में आप पर हमलावर हुआ। फौरन आप ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अल्लज़ी अज़ीम पढ़ा, और शुक्राना इस एहसास हो जाने के लिए कि मुझे सही राह समझ में आया, वरना मैं गुमराह होता, हराम में पड़ जाता, उससे अल्लाह ने जो बचाया वो एहसास के लिए फिर दोबारा वजू करके दो रकात नमाज शुक्राने की आपने अदा फरमाई, सलाम फेरे तो शैतान इंसान के रूप में आपके सामने आया, आकर कहने लगा कि अब्दुल कादिर जिस मर्तबे पर तुम पहुंचे हो इबादत की वजह से, ऐसे मर्तबे पर पहुंचने वाले 70 से ज्यादा औलिया अल्लाह को मैंने इसी तरह गुमराह किया है जैसा मैंने अभी तुम्हारे सामने ये खेल जो कर रचाया, और वो गुमराह हो गए और वो हराम गारियों में पड़ गए, बर्बाद हो गए, तुमको तुम्हारा इल्म बचाया है। तो हुज़ूर गौसे आज़म ने फरमाया मर्दूत तो अभी भी मुझे गुमराह कर रहा है, मेरा इल्म क्या है, अल्लाह का फजल है जो मुझे मैं बचा हूं, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का करम है जिसने मुझे बचाया है, मैं क्या, मेरा इल्म क्या। तो इबादत में भी बहुत से लोगों को जो इबादतें करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, कुछ जिक्र वगैरह करते हैं, खैरात वगैरह करते हैं, उनके अंदर शैतान ये कैफियत डालता है कि मैं इबादत गुजार हो गया हूं या मैं इल्म वाला हो गया हूं, तो अपने को कुछ नेक और पारसा समझने लगते हैं। उसका नतीजा यह होता है, खुद को नेक और पारसा समझने के नतीजे में दूसरों को कमतर समझने लगते हैं, तो अब ये शैतान अंदर डालता है ये बीमारी, तो उसका नतीजा यह होता है पूरी इबादत बर्बाद हो जाती है, क्योंकि जो अकड़ता है अपने अमल पर या इल्म पर अल्लाह ताला उसको पसंद नहीं करता। जिसके दिल में जर्रा बराबर भी तकब्बुर पैदा हो जाए, बड़ापन, मैं कुछ हूं, मैं फला हूं, तो हुजूर फरमाते हैं जन्नत की खुशबू भी उसे नहीं मिलेगी।
तो शैतान वो कैफियत नेक लोगों में जो अल्लाह की इबादत की तरफ आगे बढ़ते हैं उनके अंदर वो कैफियत, क्योंकि उसी कैफियत की वजह से खुद शैतान बर्बाद हुआ था। हजारों साल इबादत किया, जिन्नात के कौम से है शैतान, तो इबादतों की कसरत की वजह से उसके बातिन में इतनी नूरानियत आ गई कि फरिश्तों के सफ में शामिल हो गया, फिर फरिश्तों का भी उस्ताद बन गया। हजारों साल इबादत किया तो उसके अंदर इबादत का एक गर्रा आ गया, गुरूर आ गया कि मैं कुछ हूं, अब मेरे मुकाबले में कोई नहीं। जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पैदा फरमाया, मैं आदम को अपना खलीफा बना रहा हूं, ऐलान किया, और अल्लाह का हुक्म हुआ कि सब तमाम फरिश्तों को अल्लाह ने हुक्म दिया कि आदम के आगे सजदा करो, तो शैतान अकड़ गया। उसको एहसास हुआ कि भला मैं मुझ जैसा आबिद, इतना बड़ा इबादत गुजार, और फिर मैं जिन्नात से हूं जो आग से पैदा हुआ हूं, आदम तो मिट्टी से बना है, तो भला मैं कैसे सजदा करता, तो सजदे से इनकार किया, अकड़ गया। तो ये कैफियत की वजह से शैतान हमेशा के लिए मर्दूद हुआ, हमेशा के लिए लानती बन गया। तो नेक जो लोग, बहुत से लोगों को शैतान गुनाहों में मुब्तला करता है, गुनाहगार रखता है, नेकी की तरफ आने नहीं देता। अब अगर कोई उसकी चाल से बचकर तौबा कर लिया, एहसास हो गया कि गुनाह वाली जिंदगी सही नहीं, तो नेकी की तरफ जब आता है तो नेकियां करने लगता है, तो इस किस्म की कैफियत अंदर डाल देता है कि मैं कुछ हूं, मैं फला हूं। अब शैतान को मतलब यह कि हम जहन्नमी बन जाना है, शैतान को यह मतलब नहीं है तुम नेकोकार रहो या बदकार रहो, शैतान को मतलब यह कि इंसान जहन्नम में जाना। तो नेकी करके जाओ या नेकी न करके गुनाहें करके जाओ, दरअसल शैतान की यह होशियारी, ये चाल होती है कि इंसान के अंदर इबादत का गर्रा पैदा करके अल्लाह से भी बेनियाज हो जाता है। तो इसलिए हुजूर गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु शैतान की इस चाल को फौरन समझ गए। इसलिए अल्लाह वालों के दरबार में नफ्स, इंसान का जो नफ्स होता है वह नफ्स को तोड़ने पर ज्यादा मेहनत की जाती है, अपने आप को कुछ समझने के एहसास से इंसान को पहले पाक किया जाता है। क्योंकि इंसान जो नेकियां करता है, जो अच्छाइयां करता है, वो अल्लाह का फजल होता है, तो अल्लाह का फजल और करम को अपनी चीज समझकर अकड़ने लगता है। अल्लाह अपने करम से कोई चीज नवाजता है तो ये उसकी अता है, उसका करम है, तो उसकी अता को अता समझकर अपनी हैसियत को नहीं भूलना कि हम खुद क्या हैं, हमारी खुद क्या हैसियत है, अपनी कमजोरी को, अपनी नातवानी को, नातवानाई को ना भूलकर अल्लाह के फजल के एहसास में रहना, अल्लाह का शुक्रगुजार बने रहना, इसके बजाय अकड़ में आ जाना, ये बहुत बड़ा नुकसान होता है। तो अल्लाह ने हुजूर गौसे आजम को तो बचाया, तो आप हराम में पड़ने से बच गए, लेकिन जैसा कि शैतान ने कहा कि ऐ अब्दुल खादर, तुम जैसे 70 से ज्यादा औलिया को मैं इसी तरह गुमराह किया हूं, चुनाचे वो लोग हराम कारियों में पड़ गए। कैसे पड़ गए? क्या सीधा सीधा जाके गुनाहों में लुतपुत हो जाते हैं? ऐसा नहीं, वो जिक्र और इबादत करते करते उनके अंदर एहसास हो गया कि अब हमको अहकाम पर अमल करने की जरूरत नहीं, हम बड़े हो गए। तो इसी तरह एक तबका आज भी पीरी मुरीदी के लेन में हमको नजर आता है, जो दिल की नमाज पढ़ने की बातें करते हैं कि हम दिल की नमाज पढ़ते हैं, दिल का रोजा रखते हैं, खाना तो हाथ से खाते, जिस्म से खाते, रोजा दिल से रखते, तमाशा है। और इबादत, नमाज वगैरह दिल की पढ़ते, और खाना वगैरह दीगर जितने जरूरियात है वो सब जिस्म से करते।
तो कितनी बड़ी गुमराही है। शैतान उनको इस अंदाज में गुमराह करके रखा है कि अल्लाह ताला की कुर्ब में, अल्लाह के मोहब्बत में, अल्लाह ताला के कुर्ब में ऐसा मकाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तक नहीं मिला, किसी सहाबी ने ऐसा कोई तरीका इजाद नहीं किया। और जितने बड़े बड़े बुजुर्गान दीन हैं, जैसे कि हुजूर गौसे आजम हैं, आप तो इबादात में इतने मगन रहते थे कि हमेशा ही हर वक्त आपका इबादत इलाही में गुजरता था और फराइज का बहुत ज्यादा एहतमाम करते थे। तो अब ये नया नुस्खा इनको मिल जाता है, तो चुनाचे पीर बन जाते हैं, मुरीद हैं, कव्वालियां करते हैं, सब करते हैं, मगर शरीयत नहीं, नमाज नहीं, रोजा नहीं, हराम बाजियों में मशगूल और अपने आप को समझते हैं कि हम अल्लाह के मुकर्रबीन में से। तो वो शैतान जिनको गुमराह किया उन्हीं के चेले आज भी हमारे जमाने में भी ऐसे लोग मौजूद हैं। अल्लाह ताला हमको महफूज रखा है, अल्लाह का करम है। हुजूर गौसे आजम फरमाते हैं अगर कोई शख्स तुम्हारे सामने हवा में उड़ता हुआ आ जाए तो बहुत बड़ी करामत, हवा में उड़ता हुआ परिंदों की तरह, तो देखो उसकी जिंदगी में शरीयत पर अमल करना है या नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम, अल्लाह के अहकाम का एहतमाम कितना करता है। अगर वो शरीयत का पाबंद नहीं है तो समझ लो वो वली नहीं है, शैतान है, क्योंकि शैतान भी उड़ता है। और उड़ना कोई कमाल नहीं है, इंसान का मकसद मंजिल नहीं होता हवा में उड़ना। अगर कोई शख्स हवा में उड़ता रहा उसे क्या मिलता, उसे क्या फायदा हुआ? आजकल के जमाने में जरूरत भी नहीं है, हवाई जहाज इतने मौजूद हैं, उड़ना अगर किसी को उड़ने के शौक हो तो हवाई जहाज में बैठ सकता है, गैर जरूरी मेहनत करके उड़ने की जरूरत क्या है? असल जो कमाल है औलिया अल्लाह की, इससे पहले भी मैंने आपके सामने अर्ज किया था, अल्लाह वालों की जमात जिसमें हजरत हसन बसरी, हजरत राबिया बसरिया वगैरह बुजुर्गान दीन की एक महफिल थी, आपस में गुफ्तगु कर रहे थे कि कमाल विलायत में अल्लाह से करीब होने के मामले में सबसे बेहतरीन दर्जा, सबसे आला दर्जा कौन सा हो सकता है। तो किसी ने कहा कि फला शख्स हवा में उड़ता है और फिजा में मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ता है, तो कहा कि ये तो परिंदे भी करते हैं। दूसरे ने कहा कि ये तो परिंदे भी करते हैं, कमाल क्या हुआ, परिंदे तो इंसान से भी अदना दर्जे की मखलूक है, इंसान का दर्जा परिंदों को हासिल नहीं है, मगर परिंदे उड़ते हैं, हवा में रुक जाते हैं और तस्बीह और तहमीद में लगे रहते हैं, कमाल क्या है? अपने से कम तर मखलूक की तरह होना कौन सा कमाल है? तो फिर किसी ने कहा कि फला शख्स पानी में चलता है और पानी में मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ता है, तो दूसरे ने कहा यह भी कोई कमाल नहीं, क्योंकि मछलियां तो ये हमेशा ही करते हैं, मछलियां इबादत में हैं और पानी में तैरते रहते हैं, तो अपने से कम मखलूक की तरह बन जाना कौन सा कमाल है? तो उन लोगों ने आपसे सवाल किया तो हकीकत में बुलंद दर्जा क्या है, तो आपने फरमाया अल्लाह ताला ने इंसान को दो हुकूक अता फरमाए, एक है हुकूकुल इबाद बंदों के हुकूक और एक है हुकूकुल्लाह अल्लाह के हुकूक। तो एक शख्स जो बंदों के हुकूक यानी बंदों के हुकूक अपने बीवी बच्चों को के साथ कैसा रहना चाहिए, उनको हलाल कमाकर खिलाते हुए हलाल तरीके पर दीन पर कायम रखते हुए उनके साथ बेहतरीन सलूक रखते हुए, तो बीवी बच्चों की खिदमत, माँ बाप की खिदमत, रिश्तेदारों से अच्छा मामला और पड़ोसियों के साथ अच्छा मामला, जो इस्लाम का अहकाम है हुकूकुल इबाद में शामिल, ये तमाम उमूर सही सही अंजाम देते हुए कोई लम्हा अल्लाह की याद से गाफिल न रहे,
हमेशा अल्लाह के दरबार में उसका बातिन रहे, उसका कल्ब रहे। अगर कोई इस दर्जे पर फायज हुआ है तो उससे बड़ा दर्जा किसी भी मखलूक को हासिल नहीं, क्योंकि ये वो दर्जा है कि फरिश्तों को भी नहीं, क्योंकि फरिश्तों को न खाना है न पीना है न बीवी है न बच्चे है न माँ है न बाप, उनको ये झंझट ही नहीं है, ये उलझने ही नहीं है उनको, दुख बीमारी दर्द ये सारे परेशानियां दुनियावी जो मसाइल हैं इनसे वो पाक हैं। अगर वो इबादत गुजार हैं तो हुआ करे, इबादत गुजार तो हो सकते हैं, लेकिन इंसान जो जिसके ऊपर जिम्मेदारियां हैं, खाने पीने की हाजत है, बीवी बच्चे हैं इनको हलाल खिलाना है, खुद हलाल खाना है, फिर अल्लाह की इबादत करना है, सारे हराम से बचते हुए, तमाम गुनाहों से बचते हुए हमेशा अल्लाह की इबादत में कायम रहना बातिनी तौर पर, ये औलिया अल्लाह का खास दर्जा होता है। आम मुसलमान अपने औकात में कमाते हैं, तिजारत करते हैं, कारोबार करते हैं, कमाते हैं, उसके बीच में थोड़ा थोड़ा वक्त इबादत के लिए निकालते हैं, जैसे 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं पाबंदी के साथ, रोजा रहते हैं, हज कर लेते हैं, जकात देते हैं, तो अपने औकात में से थोड़े औकात अल्लाह की इबादत में निकालते हैं। लेकिन अल्लाह वालों की तरह जिंदगी ऐसी नहीं होती। कुरान में अल्लाह ने उनको फरमाया उनके बारे में, रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के मर्दान खुदा, अल्लाह के मर्द जो बंदे होते हैं उनकी ये शान है कि उनको उनका तिजारत करना या कारोबार करना या खरीद व फरोख्त करना अल्लाह के जिक्र से गाफिल नहीं करती, यानी वो तिजारत भी करते हैं साथ ही जिक्र में भी रहते हैं, बाजार में दुकान पर रहते हैं, सबको तो दुकान करने वाला नजर आता है, तिजारत वाला नजर आता है, लेकिन उसका कल्ब अल्लाह की बारगाह में अल्लाह की याद में कायम रहता है, उसकी रूह में अल्लाह का जिक्र जारी रहता है। तो ये जो कैफियत है ये अल्लाह वालों की खास कैफियत है, क्योंकि वो पूरे औकात, जैसे हम अपने तमाम औकात दुनिया के लिए नफ्स के लिए खर्च करते हैं, थोड़ा वक्त अल्लाह के लिए खर्च करते हैं आखिरत के लिए, हालांकि होना तो ये चाहिए कि हम ज्यादा वक्त आखिरत के लिए खर्च करते, थोड़ा वक्त दुनिया के लिए देते, क्योंकि दुनिया में हमको थोड़ा जीना है, आखिरत में ज्यादा जीना है, लेकिन हमको उसका गुर नहीं मालूम, तरीके नहीं मालूम कि ज्यादा वक्त आखिरत के लिए लगाते हुए अपने औकात को दुनिया में भी कैसे मसरूफ रखा जाए, वो गुर और वो तरीके हमें मालूम नहीं, इसलिए हम कर नहीं पाते और हम सीखने की तरफ गौर भी नहीं करते। भाई ये किसी को मालूम है क्या ऐसा तरीका कि हम अपने बातिन को अल्लाह की याद में रखते हुए अपने दुनियावी मसरूफियात भी कर सके, तिजारत कारोबार नौकरी ये भी हम कर सके, साथ साथ अल्लाह की याद में भी अपने बातिन को कायम रख सके, फिर अल्लाह ताला की जात पर एतमाद, अल्लाह से करीब रहना, अल्लाह का साथ रहना, जैसे कि परवरदिगार आलम ने हदीस कुदसी में इरशाद फरमाते हैं, अना जलीसु मन ज़करनी, जो बंदा मेरी याद में मशगूल रहता है मैं उसका हम नशीन होता हूं, उसका साथ होता हूं। तो अल्लाह का साथ होना सबसे बड़ी नेमत है, एक बंदा हर लम्हा अल्लाह की याद में रहकर वो अल्लाह का साथ रहता है, जो जिसके साथ ज्यादा रहता है जाहिर है वो उसी का दोस्त होता है, उसी का आदमी कहलाता है, जिस आदमी के साथ ज्यादा रहता है उठता बैठता है लोग सब कहते हैं ये फलां का दोस्त, ये फलां का दोस्त, फलां का आदमी है, क्योंकि उसी के साथ रहता है। तो अल्लाह वाले अपने तमाम औकात अल्लाह के साथ गुजारते हैं, वो किसी को नजर नहीं आता,
अल्लाह वाला अल्लाह का बंदा अपने बातिन में अल्लाह की याद को कायम रखकर अल्लाह की मैयत में अल्लाह के साथ जो रहता है वो किसी को नजर नहीं आता। नमाज पढ़ता है तो नजर आता है, कुरान पढ़ता है तो नजर आता है, लेकिन बातिन के जिक्र को कोई देख नहीं सकता। तो अगर किसी को शौक है कि जिक्र भी लगा रहे, अल्लाह भी मिले, दुनिया भी ना छूटे, तो जिस जो अल्लाह का होता है उसके हाथ में दुनिया नहीं रहती, बल्कि वो दुनिया दीन बन जाता है और हर हराम से बचकर वह हलाल पे टिक जाता है। अब हुजूर गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने आपकी मजलिस में आप वाज फरमा रहे हैं, तो बादशाह है वक्त जो जमाने में बादशाह था, उन्हें भी आपके महफिल मजलिस में आके बैठा भया बयान सुनने के लिए, तो आप उसकी जानिब मुतवज्जे होकर जरा ज्यादा ही सख्त दीन पर पाबंदी के लिए इरशादात फरमाए, तो बादशाह रोने लगा और आपके बयान से मुतासिर होकर सोने के अशरफियों की थैलियां आपके बारगाह में लाके नजराने में पेश किया। हुजूर ये गुलाम की जानिब से कबूल फरमाई, तो हुजूर गौसे आजम ने वो थैलियों में से एक थैली को अपने हाथ में लेकर निचोड़ना शुरू किया, तो उसमें से खून निकलने लगा और उससे मुखातिब होकर कहा, तू दो लोगों के खून चूसकर लोगों पर जुल्म करके रकम जमा करता है और मेरे पास नजराना देता है ये चीज, ये हराम चीज। अगर तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास से खानदानी निस्बत ना हुई होती तो मैं ये खून तेरे महल तक बहा देता। तो बादशाह तड़प गया, तौबा किया, ले जा ये सारी गंदगी, अगर तुझे अल्लाह की खुशनुदी चाहिए है तो लोगों पर जुल्म करना बंद कर। लोगों पर जबरदस्ती करके बादशाह जिस तरह रकम वसूल करते हैं, तो हुजूर गौसे आजम ने इस किस्म के दुनियादारी को गवारा नहीं किया, बल्कि बंदों को अल्लाह के मुआफिक बनने की आपने तालीम और तरजीहात के तमाम बयान में ये चीज, ये अल्फाज, ये बात बहुत ज्यादा नुमाया होती है कि बंदा अल्लाह का मुआफिक हो जाए, अल्लाह के हर फैसले को कबूल करने वाला बन जाए, अल्लाह की हर मर्जी को अपनी मर्जी बनाए, अल्लाह की हर नापसंद को अपनी नापसंद बनाए। इंसान सबसे पहले अल्लाह से करीब होने के लिए, अल्लाह की मोहब्बत को पाने के लिए उसे चाहिए कि वह अल्लाह का हम ख्याल बने, क्योंकि दोस्ती कायम होने के लिए सबसे पहले हम ख्याली जरूरी है। किसी का भी दोस्त हो तो दोनों का ख्याल एक होना चाहिए, इन्हें एक सोचता है उन्हें एक सोचता है, इन्हें एक बोलता है उन्हें एक बोलता है, तो दोस्ती नहीं रह सकती, दुश्मनी हो सकती है। तो अल्लाह ताला मालिकुल मुल्क है, रब्बुल आलमीन है, अल्लाह से बंदा अगर दोस्ती करना चाहे तो बंदे की क्या मजाल के जो अल्लाह का दोस्त बन सके। मगर अल्लाह ताला बंदा जब अल्लाह का मुआफिक होता चला जाता है, अल्लाह की रिजा में अल्लाह की पसंद के मुताबिक अपने आप को जब ढाल लेता है, तो अल्लाह ताला अपने फजल से उसको अपने दोस्तों में शामिल फरमा लेता है। ये अल्लाह का एहसान होता है, वरना बंदे की मजाल नहीं है कि अल्लाह की दोस्ती का दावा करे। अल्लाह ऐलान फरमाता है, अल्लाहु वलीयुल लदीना आमनू, अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है। तो अल्लाह की जानिब से ऐलान है, जिसके दिल में ईमान दाखिल हुआ अल्लाह ताला उससे दोस्ती का ऐलान फरमाता है। मगर उसकी एक अलामत है कि जो बंदा अल्लाह का दोस्त बन गया, अब उसकी पूरी जिंदगी अल्लाह के मुआफिक होगा, मुखालिफ नहीं होगा। क्योंकि दोस्ती का तकाजा ही वो है कि अपने दोस्त का मुआफिक हो जाए, मुखालिफ ना हो जाए। जो दोस्त की मर्जी वो हमारी मर्जी, जो उसकी नापसंद वो हमारी नापसंद, उससे उन्हें जो जिससे चिढ़ता है हम भी चिढ़ते हैं, वो जिसको चाहता है हम भी चाहते हैं।
तो इस तरह दोस्ती बनती है। तो अल्लाह से दोस्ती का पहला जीना अल्लाह की पसंद, अल्लाह के रसूल की पसंद, अपनी पसंद होना। और अल्लाह उसके रसूल जिन जिन चीजों को नापसंद करते हैं वो सारी चीजें हमको नापसंद होना। चुनाचे इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला उसकी वजाहत करते हैं, अल्लाह वलीयुल्लदीन आमनु युखरिजहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर। अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है, वो अपने दोस्तों को जुल्मतों से नूर की तरफ लाता है। तो जुल्मत क्या है? अल्लाह की नापसंदीदगियां तमाम के तमाम जुल्मत है, और अल्लाह ताला की पसंदीदगियों का मजमुआ नूर होता है। नेक अमाल नूर है, ईमान नूर है, अल्लाह से कुर्बत नूर है, अल्लाह का खौफ नूर है। तो जो जो अल्लाह उसके रसूल के पसंदीदा चीजें हैं वो सारे के सारे नूर हैं, और अल्लाह और उसके रसूल के जो जो नापसंदीदगियां हैं वो सारे के सारे जुल्मत हैं। तो अब अगर कोई सच्चा ईमान वाला बना है, बनना है चाहता है और अल्लाह का दोस्त बनना चाहता है, तो अपनी जिंदगी का मुहासबा करके जुल्मत से नूर की तरफ आगे बढ़ रहा है, अल्लाह की नामर्जियात को छोड़कर, अल्लाह के रसूल के नापसंदीदगियों को छोड़कर, अल्लाह रसूल के पसंदीदगियों को अपनाने की तरफ अगर रवा है, तो याद रखो वो अल्लाह का वली है, वो बंदा अल्लाह का दोस्त है, अल्लाह उसको अपनी दोस्ती में कबूल फरमाता है। अब उसमें जितना वो तरक्की करेगा उतनी ही उसकी शान अल्लाह के दरबार में बुलंद हो। तो हुज़ूर गौसे आज़म की जिंदगी से, अल्लाह वालों की जिंदगी से हमें यह सबक लेना चाहिए, क्योंकि उनकी पूरी जिंदगी यही है कि उन्होंने अल्लाह की रिजा के लिए अपने नफ्स की ख्वाहिशों को पहले कुर्बान किया। अब वो जो वाकया है जिसको आप हम हमेशा सुनते हैं, चोरों के सामने आप अपने माल को पोशीदा रखने की कोशिश नहीं की, क्योंकि माल को बचाना नफ्स की ख्वाहिश, अल्लाह की पसंद यह कि सच बोलना है। मां की नसीहत है, अल्लाह की पसंद है कि सच बोलना, जबकि नफ्स चाहता है झूठ बोल, माल को बचा ले। तो हुजूर ने नफ्स की मुखालफत की और हक का साथ दिया, वहीं से आपकी विलायत शुरू हो जाती कि डाकुओं की जमात, काफिले का काफिला आपके हाथ पर तौबा करती और वो सब अल्लाह वाले बन जाते, कि उनके अंदर एहसास जाग उठता है। एक नौजवान अपनी मां की नसीहत की इतनी कदर करे और अपने मालिक की इतनी नाकदरी के हम लूट मचाने, चोरी डाका जैसे कामों में मशगूल हैं, तो आखिरत का एहसास उनके अंदर जाग उठा, अल्लाह का खौफ उनके अंदर तारी हुआ, वो हमेशा के लिए तौबा की। तो विलायत का दर्जा हासिल करना हर मोमिन का हिस्सा है। करना यह है हमको इब्तिदा में तो यही करना है कि हम पूरे पूरे अल्लाह उसके रसूल के मुआफिक बन जाए। अल्लाह की मुखालफत हर एतबार से हमारे अंदर से खत्म हो जाए, तो अब वहीं से हमको विलायत का दर्जा मिलने लगता है। अब उसकी तफसील है, जानने वालों से उसकी तफसीलात को हमें सीखना चाहिए, हासिल करना चाहिए। अल्लाह से दुआ करता हूं कि अल्लाह जिस तरह तू हमें कहने और सुनने की तौफीक दी है, इखलास के साथ इन बातों पर अमल करने की हमें तौफीक अता फरमा। वास्ता मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।